यह आदमी कुछ दिन के लिए ड्यूटी खत्म करके अपने घर आता है और उसकी बीवी उसके लिए अपने आप को गिफ्ट जैसा पैक होकर खड़ी रहती है। फिर उसका पति आता है और कहता है, यह सब क्या है सोना? तब उसकी बीवी कहती है, तुम्हारे लिए बहुत बड़ा सरप्राइज है। फिर उसका पति कहता है, क्या है? तब उसकी बीवी बोलती है, तुम इसे खुद से खोलकर देखो। फिर वह धीरे धीरे पहले एक रैपर हटाता है, फिर दूसरा, लास्ट में वह पूरा रैपर हटा देता है। फिर आगे जो हुआ उसे देखने से पहले वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर दें। फिर वह अपने पति को आंख बंद करके रहने बोलती हैं और पति को गेश करने बोलती है, पर वह गेस नहीं कर पाता है। फिर वह दिखाती है कि वह प्रेग्नेंट है, वह मां बनने वाली हैं। दोनों बहुत खुश हो जाते हैं।